negotiation of your class 6 science chapter number 2, which is components of food. In previous video we have discussed about what are the nutrients kya kya hote hain, or what are the major components of food present in our food, which is carbohydrate, fat, proteins, vitamin, minerals and macronutrients and water. Then we have seen some tests for nutrients. We have tested some tests for starch, or tests for protein, and tests for fats. Then last lecture we have covered about the what do various nutrients do for our body. So different nutrients है, वो अपने body के लिए क्या-क्या करते हैं. So carbohydrate mainly provide energy. Then fat also provide energy. Then we have seen protein. So protein is basically body building foods. आपके body के growth और maintenance के लिए protein बहुत जरूरी है. Then we have seen some vitamins and minerals which are help to protect your body against disease. Then we have seen rough fat and water, which helpful to human body to remove the waste material from our body. These all things we have covered in our previous lectures. So today we are going to start with next topic, which is balanced diet. So you all heard this word balanced diet. और आपने डाइट वर्ड तो सुना ही होगा है. डाइट मींस क्या? आजकल जिसे भी आप पूछो तो कहता है मैं डाइट पे हूँ, मैं डाइट पे हूँ, वो डाइट पे, ये सारी चीजें आपको बताता है. ठीक है, तो आज के लेक्चर में हम देखेंगे डाइट मींस क्या, कि आप जो भी फूड खा रहे हैं उसे हम क्या बोलते हैं, डाइट बोलते हैं. बट बैलेंस डाइट किसे बोलते हैं, कि जो भी आप फूड खा रहे हैं, डाइट मींस जो भी आप फूड खा रहे हैं, बट वो फूड आप बैलेंस में खा रहे हैं या नहीं, इसी को हम क्या बोलते हैं, बैलेंस डाइट. सो वी ऑल ह्यूमन हैव टू प्रिपेयर आवर ओन बैलेंस डाइट, राइट. सभी को अपना अपना बैलेंस डाइट बनाना चाहिए, बिकॉज हमें ऐसा नहीं करना है कि ये चीज हम बहुत ज्यादा खाएंगे, ये चीज बहुत कम खाएंगे, ये सारी चीजें. सो बैलेंस डाइट बेसिकली क्या होता है, कि आप जो भी फूड खाते हो वो प्रॉपर अमाउंट ऑफ में, और क्या बोलते हैं, कि पूरे के पूरे उसमें न्यूट्रिएंट्स प्रेजेंट होने चाहिए. कार्बोहाइड्रेट, फैट, प्रोटीन, विटामिन, मिनरल्स, रफ फैट एंड वाटर, ये सारे के सारे जो न्यूट्रिएंट्स हमने देखे थे वो आपके डाइट में अगर प्रेजेंट है और प्रॉपर अमाउंट ऑफ में, तो भी हम कह सकते हैं कि यस आवर डाइट इज बैलेंस्ड डाइट, राइट. सो टुडे वी विल लर्न अबाउट द बैलेंस्ड डाइट. सो लेट्स स्टार्ट आवर lecture, right? Balanced diet. So what? So first of all, what do you mean by balanced diet? Uska hum introduction dekhte hain. In your textbook it is given that the food we normally eat in a day is our diet. Jaisa ki maine bataya, jo hum hamara jo food hai wo hum apne day to day life mein khate hain, usse hum kya bolte hain, diet bolte hain. For growth and maintenance of good health, our diet should have all the nutrients that our body needs in right quantities, not too much of one and not too little of the other. The diet should also contain good amount of roughage and water, and such diet is called as a balanced diet, right? So as I told you earlier, that if we eat the proper amount of food in our diet, तो हम उसे क्या बोलते हैं, बैलेंस डाइट. ऐसा नहीं कि आपको भाई चीज पसंद है, बस दे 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 तो खाते ही जा रहे, चीज ही खा रहे, चीज ही खा रहे, चीज ही, तो वो क्या हो जाएगा, फिर आपके बॉडी में फैट कंटेंट ज्यादा हो जाएगा. सो नॉट टू मच एंड नॉट लेस, नॉट लोअर, बहुत ज्यादा भी नहीं, बहुत कम भी नहीं, राइट. आपको प्रॉपर अमाउंट ऑफ में अगर आप फूड लेंगे अपने डाइट में, तो उसे क्या बोलेंगे हम, balanced diet, right? यहाँ पे मैंने definition की लिखी है, a diet which provides the right proportion of all nutrients that our body needs, along with roughage and water is called the balanced diet. तो जो diet आपके body के अंदर सभी के सारे सभी nutrients proper amount of में, along with roughage and water, जो आपका food contain करता है, तो उसे हम क्या बोलते हैं, balanced diet. चलो, do you think that people of all ages need the same type of diet?
Do you also think that what we need for a balanced diet would depend on the amount of physical work that we can do? क्या आप बता सकते हैं कि अगर हम तो फिजिकल वर्क कर रहे हैं, अभी अभी मेरा मैं फिजिकल वर्क कर रहा हूं, मैं बोल रहा हूं मेरी एनर्जी मेरे में से डिफरेंट हो रही है, राइट? एनर्जी आप क्या बोल सकते लूज हो रही है मेरे में से. सो जब एनर्जी आपकी क्या बोलते हैं कि जब एनर्जी किसी चीज में से निकल रही होती है, तब क्या आप बता सकते हैं कि सभी लोग फिजिकल वर्क के लिए डिफरेंट डिफरेंट डाइट होगा? यस राइट. तो ऑलमोस्ट जो खाना है उसकी मात्रा बढ़ जाएगी. मीन्स अगर हम हमारे रिमेंबर 2500 कैलोरी हम फूड लेंगे तो हमारा प्रॉपर रहेगा, राइट? बिकॉज क्या है कि अगर आप प्रॉपर अमाउंट ऑफ अपने सारी चीजें मेंटेन करेंगे तो आपके लिए बहुत अच्छा है. आप प्रिपेयर अ चार्ट व्हाटएवर यू ओवर यू ईट ओवर अ पीरियड ऑफ फेज. चेक वेदर ऑल द न्यूट्रिएंट्स मेंशन आर प्रेजेंट इन वन और अनदर फूड. अभी आपको क्या करना है, एक एक्टिविटी करनी है. कौन सी एक्टिविटी? कि आपको क्या करना है, आप जो भी खाना खा रहे हैं अपने पूरे डे में उसका आपको एक चार्ट बनाना है. उसमें लिखना है कि अगर आपने रोटी खाई तो रोटी में क्या है कार्बोहाइड्रेट, फिर राइस का तो राइस में भी क्या है कार्बोहाइड्रेट है, फिर चीज का तो उसमें क्या है फैट, तो मीट किया तो उसमें क्या है प्रोटीन. वैसे आपको कुछ चार्ट बनाना है, उसमें देखना है कि क्या आप जो डेली खा रहे हैं उसमें क्या बैलेंस डाइट प्रेजेंट है या नहीं. आप पूरे का जो न्यूट्रिएंट्स हमारे कार्बोहाइड्रेट फैट प्रोटीन एंड ऑल ये सारे के सारे आपके फूड में आते हैं या नहीं, ये सारी चीजें आपको देखनी है, राइट? और उसका आपको एक चार्ट बनाना है. लाइक फर्स्ट यू हैव टू राइट द फूड एंड देन यू हैव टू राइट द कंपोनेंट्स, मींस का वीट एंड कार्बोहाइड्रेट, देन मीट एंड प्रोटीन. इज यू हैव टू प्रिपेयर अ चार्ट लाइक दिस, राइट? और यू हैव टू ऑब्जर्व if some nutrients is missing in your diet, so you have to take care of it. Now pulses is groundnut, right? यहाँ पे लिखा है pulses, groundnut, soya beans, sprouted seeds, fermented seeds, and combination of flour, banana, spinach, chicken, and all other such food provide many nutrients, right? And therefore one can eat a balanced diet without expensive food material. ऐसा नहीं है कि आप प्रोटीन पाउडर पीते हो तब भी आपका बॉडी बिल्डअप होगा, या फिर ऐसा भी नहीं कि आपको सिर्फ बहुत ही ज्यादा अमाउंट उसमें खर्चे करें अपने डाइट के लिए तो आपको क्या होगा कि बैलेंस डाइट मिलेगा, ऐसा आपको करने की जरूरत नहीं है. बट यू हैव टू डू व्हाट कि जो आप जो भी खा रहे हैं आपके ये सारी चीजें हम अपने डे टू डे लाइफ में खाते ही है, राइट? तो ये जो हम हमारी डे टू डे लाइफ में जो भी चीजें खाते हैं उसमें से ही हमें क्या मिल जाता है, बैलेंस डाइट. और आपको कुछ ऐसा हाई फाई लेने की भी जरूरत नहीं है, ठीक है? ये सर मैंने तो वो ले लिया प्रोटीन पाउडर खा रहा हूँ, ये जो चीज है वो आपको करने की जरूरत नहीं पड़ेगी. अगर आप ये जो सारा जो खाना है वो प्रॉपर अमाउंट ऑफ में अपने डाइट में क्या बोलते हैं कंज्यूम करते हैं तब, ठीक है? चलो. आई थिंक द राइट काइंड ऑफ फूड इज नॉट इनफ. It should be also be cooked properly so that its nutrients are not lost. Are you aware of some nutrients get lost in process of cooking and preparation? Yes. सिर्फ खाना खाने की जरूरत नहीं कि चलो आपने मैं बैलेंस डाइट में ये खाना खा लिया तो चलो ठीक है भाई ये वो मिल गया तो मिल पी लिया तो उसमें प्रोटीन मुझे आ गया, ऐसा जरूरी नहीं है. बट जब भी आप कुकिंग करते हो तब आपको बहुत ही ख्याल रखना है कि अगर आप उस कुकिंग करते हो उसमें जो भी खाना आप पका रहे हो तो उसमें से ऐसा भी ना हो जाए कि आप ज्यादा पका दें तो उसमें से जो मेन न्यूट्रिएंट्स है वो इवापोरेट हो जाए या फिर वो उसकी मात्रा कम हो जाए. ये भी चीजें आपको बैलेंस डाइट में ध्यान रखनी है कि आप जब भी कुछ खाना पकाते हो तब आपको ध्यान रखना है कि यस ये जो खाना इतनी देर तक पक जाएगा तो हमें अपना गैस चलाना है वो सब, राइट? अगर आप उसे ज्यादा पका देंगे तो भी अच्छा नहीं रहेगा, उसमें से जो मेन न्यूट्रिएंट्स है वो निकल जाएगा. कई बार हमारी जो आदत होती है, राइट, कि हम क्या करते हैं कि जो फ्रूट्स है डिफरेंट डिफरेंट फ्रूट्स है उसकी जो स्किन होती है उसकी जो ऊपर का लेयर होता है, अगर आप उसे
काट देते हैं, फिर हम क्या करते हैं ऐसे ही एप्पल को खाते हैं, तो ऐसा नहीं करना चाहिए, बिकॉज फ्रूट्स की भी नहीं है, सिर्फ फ्रूट से जिसकी स्किन में ही सारा सारा न्यूट्रिएंट्स रहता है, राइट? ठीक है, इफ द वेजिटेबल एंड फ्रूट्स आर वॉश्ड आफ्टर कटिंग एंड पीलिंग देम, इट मे रिजल्ट इन लॉस ऑफ सम विटामिंस. The skin of many vegetables and fruit contain vitamin and minerals. Similarly, repeated mode washing the rice pulses may remove some vitamins and minerals present in them. We know that, right? As I said earlier, if we wash some vegetable and fruits continuously, right? One by one, continuously, if we wash the vegetable and fruit at that time, the nutrients present in vegetable and fruits will also wash out with water, right? Water के साथ वो भी विटामिन और मिनरल भी आपका क्या हो जाएगा, वॉश आउट हो जाएगा. ऐसे ही फ्रूट की स्किन में से भी आपका जो आप उसे निकाल देंगे तो उसमें से आपका विटामिन और मिनरल्स निकल जाएंगे. तो यू हैव टू टेक केयर और यू हैव टू अवेयर अबाउट दिस. चलो नाउ we all know that cooking improves the taste of food and makes it easier to digest. At the same time, cooking also results in the loss of certain nutrients. Many useful proteins and considerable amount of minerals are lost if excess water is during cooking and then thrown away. Right? ये भी बहुत ख्याल रखने की चीज है कि हमें पता है कि अगर हम किसी भी खाने को पकाते हैं तो हम कुक करते हैं उसमें से कुकिंग वाला जो फूड है उसमें से हमें मजा आता है और हमारे डाइट के लिए भी आसान रहेगा. अगर आप पोटैटो कच्चा खाते हो और उसके पका के या फिर उसको कुछ क्या बॉइल करके खाते हो तो वो बहुत ही आपके लिए डाइट के लिए इजी रह जाएगा और आपके डाइजेस्ट के लिए भी वो इजी रहता है. बट समटाइम्स व्हाट वी डू, वी वॉश सो मेनी टाइम्स, राइट? हम क्या करते हैं, कितनी बार उसे धोते हैं तो जो भी उसमें न्यूट्रिएंट्स होता है वो फिर क्या हो जाता है, उसके साथ ही चला जाता है. यू हैव टू टेक केयर ऑफ इट. चलो विटामिन सी गेट्स इजीली डिस्ट्रॉयड बाय हीट ड्यूरिंग कुकिंग. वुड इट नॉट बी सेंसिबल टू इंक्लूड सम फ्रूट्स एंड रॉ वेजिटेबल्स इन आवर डाइट, राइट? विटामिन सी जो होता है जब भी आप कुकिंग करते हो और ज्यादा हीट देंगे आप तो क्या हो जाएगा, उसमें से जो भी खाना है आपका उसमें विटामिन सी होगा तो वो चला जाएगा, राइट? वो डिस्ट्रॉय हो जाएगा. जो भी आपका खाना है उसमें विटामिन सी अगर है, ठीक है, तो विटामिन सी अगर उसमें प्रेजेंट होगा और आपको उसको बहुत ज्यादा हीट देंगे तो उसमें से विटामिन सी डिस्ट्रॉय हो जाएगा, राइट? और हम ऐसा भी कर सकते हैं कुकिंग के बदले हम कुछ वेजिटेबल और फ्रूट्स को भी खा सकते हैं, राइट? अपने बैलेंस डाइट के लिए. चलो that fats would be the best food to eat. All the time, a cutlery bowl of fat will give much more energy than a cutlery of carbohydrate-rich food. Isn't it? So he had nothing but food rich in fat. Fried food like samosa, puri, malai, rabri, and pera. Wow, what a sweet dishes, right? So यहाँ पे आप ये भूजो ढोलू बोलू देख रहे हैं, right? वो बहुत ही पेटूसा निकल गया उसको. तो वो क्या कर रहा है, भूजो जो है वो बेसिकली क्या कर रहा है, भूजो जो है वो कह रहा है फैट फूड खाएंगे तो आपके लिए एनर्जी ज्यादा आएगी, राइट? फैट के अलावा कुछ नहीं खाना खाना चाहिए. अगर हम कार्बोहाइड्रेट खाते हैं तो कार्बोहाइड्रेट नहीं खाना खाए और फैट खाना खाना चाहिए, ऐसा भूजो बोल रहा है, राइट? उसे क्या बोलता है, उसको फ्रेंच फ्राइज है, पेड़ा है, मलाई है, रबड़ी है, समोसा है, पूरी है, ये सारे के सारे खाने उसको क्या लगता है, बहुत ही अच्छा लगता है. उसमें सारे के सारे में क्या है, फैट ही है. अगर उसमें फैट है तो फिर तब उसको क्या होगा, दिक्कत होगा, राइट? आफ्टर अ लॉन्ग टाइम जो भी अफेक्ट विद द डिफिशिएंसी डिजीज, वी विल सी इन डेप्थ, राइट? डिफिशिएंसी डिजीज ऑफ वेटिंग, राइट? चलो, डू यू थिंक ही वाज राइट? नो वन, ऑफ कोर्स नॉट. इट कैन बी वेरी हार्मफुल फॉर अस टू ईट टू मच ऑफ फैट रिच फूड्स and we may end up suffering from a condition called obesity, right? अभी ये जो पूजो कर रहा है वो क्या सही है या गलत? Obviously गलत ही है, right? Because अगर वो continuously fatty food खाएगा, protein, carbohydrate वगैरह कुछ नहीं लेगा, तो एक समय आएगा, एक time आएगा कि पूजो को क्या हो जाएगा, वो obesity से परेशान हो जाएगा. Obesity means मैंने जैसे आपको उसका
पिक्चर बन जाए सर डॉल घुसा राइट, ऐसा आके डॉल आ जाएगा तो उसको क्या हो जाएगा, ओबेसिटी हो जाएगी राइट। और ये चीज आपको भी ख्याल रखनी चाहिए कि आप जब भी कुछ खाना खाते हो तो उसमें सारे के सारे न्यूट्रिएंट्स प्रेजेंट होने चाहिए। ऐसा नहीं कि आप सिर्फ फैट ही वाला खाना खा रहे हो, मिनरल्स वाला ही खाना खा रहे हो या फिर कार्बोहाइड्रेट वाला ही खाना खा रहे हो, ऐसा नहीं करना है राइट। हमको हमको क्या करना है कि प्रॉपर अमाउंट ऑफ में जो न्यूट्रिएंट्स सभी के सभी फूड में है उसको ही हमें खाना है। मींस हमें क्या करना है, बैलेंस डाइट खाना है। अगर हम बैलेंस डाइट खाना नहीं खाएंगे तो हमें क्या हो जाएगा, बीमारी हो जाएगी, वी मे फॉल इन राइट, हम क्या हो सकते हैं, बीमार हो सकते हैं। वी विल सी सम डेफिशिएंसी डिजीज इन आवर नेक्स्ट लेक्चर राइट। कि अगर आप ये ओनली कार्बोहाइड्रेट खाना या फैट खाना खाएंगे तो आपको क्या क्या बीमारियां हो सकती है, आप अगर आप दूसरा न्यूट्रिएंट्स नहीं लेंगे तो आपको क्या क्या परेशानी हो सकती है, ये सारी चीजें हम नेक्स्ट के लेक्चर में कवर करेंगे। सो एंड टुडेस लेक्चर व्हाट वी हैव लर्नड अबाउट बैलेंस डाइट राइट, वी हैव टू ईट बैलेंस डाइट फॉर आवर हेल्थ। चलो वेरी गुड, सो होप यू ऑल अंडरस्टैंड दिस कांसेप्ट वेरी क्लियरली, आप सभी को मजा आया होगा। चलो बाय बाय एवरीवन, हैव अ नाइस डे, थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।